अमृत वेला सच नाव वड्याई विचार करमी आवे कपड़ा नदरी मोख द्वार चाला के उठ नाम जप निर आराध का व्यापई नानक मिटे उपाद संग जी अमृत वेले की महानता गुरु जी अपनी बाणी में बताते हैं कि अमृत वेला कितनी बड़ी बख्शिश है अगर किसी को मिल जाए और अमृत वेला प्राप्त करने की एक ही जुगती है कई बार संगत पूछती है कि अमृत वेला नहीं बनता टूट जाता है दो दिन चार दिन होता है फिर छूट जाता है तो दास बेती करे सबसे आसान जुगती, आसान तरीका है वो है अरदास अरदास जितनी भीतर से अरदास निकलेगी उतनी ही गुरु की बख्शिश मांगना है गुरु से बादशाह मेरी झोली में अमृत वेला डाल जो दुनियावी होते हैं वो जब भी गुरु के चरणों में जाते हैं सौ वाला हजार मांगता है हजार वाला लाखों मांगता है लाखपति जब गुरु के चरणों में जाता है भगवान के दर पे तो वो करोड़ मांगता है जिसको करोड़ मिल जाते हैं वो और मांगता है दुनियावी लोग दुनियावी बस ये मांगते हैं पर जो गुरमुख होते हैं वो तो बस एक की अरदास तू तुठा कृपा निधान ना दूजा बेखाल ए आ पाई मुतड़ी ने हिरदे रखा ऐसी मिहिर करो एक दिल नी विसरे प्राण अधारा एक दिल ना विसरे एक गुरमुख की अरदास और अमृत वेला मांगना पड़ता है अमृत वेले की बख्शिश धन गुरु नानक बाबा का वो शब्द हम रोज जपजी साहब में पढ़ते हैं मेरे निरंकार गुरु नानक खुद सवाल करते हैं दो पंक्ति में और एक पंक्ति में जवाब देते सवाल फेर के अगे रखी है जिद दिशे दरबार सब कुछ तो गुरु का दिया है फिर गुरु को क्या दिया जाए ऐसी कौन सी बेटा आगे रखी जाए जिसके रखने से मुझे उसका दरबार मिले मोह के बोलन बोलिए जिद सुन प्यार मैं अपनी रसना से मुख से क्या बोलू कब बोलू कैसे बोलू के जिसके बोलने से मुझे दरबार मोह के बोलन बोलिए जिद सुन जिसके सुनने से मुझे उसका प्यार मिले वो मुझे प्यार करे सवाल है और अगली एक पंक्ति में जवाब है अमृत वेला सजना करनी है तो अमृत वेले का समा गुरु नानक के चरणों में रख दे और वी विचार फिर क्या कर उस वे की वड़े आई की विचार कर उसकी जाद में जुड़ उसके सिमरन में जुड़ कमाल की बात है गुरु जी की बाणी इतनी अमृतमय गुरु की बाणी है प्यार संगत जी जो अमृत वेले उठता है उसके ऊपर गुरु की कितनी की कृपा बख्शिश खुशी अरदास अक्सर बेटी करता है मान लो आप सब बच्चों वाले बैठे हो घर गृहस्थी आप रात को उठे हो पानी पीने या किसी कारण आपकी सुबह जाग खुली है दो बजे तीन बजे चार बजे पांच बजे तो आपने देखा आपके बच्चे के कमरे की लाइट जग रही है दरवाजा भी खुला है तो मान लो आपने जब देखा तो आपका बच्चा पढ़ रहा है अपने कमरे में बड़े ध्यान से पढ़ रहा है ते संगे जी आप जब अपने बच्चे को पढ़ते देखोगे आपका मन कितना प्रसन्न होगा कितनी खुशी कितना प्यार आएगा बच्चे पे मेरे बच्चे को इतना प्रेम है पढ़ाई से इसकी इतनी लगन है इतना लगाव है ते संगे जी ऐसे ही घर में पांच मेंबर है दस मेंबर है पंद्रह मेंबर है ते मान लो सारा परिवार सोया है अगर तू अमृत मेरे उठ स्नान कर सिमरन माला पकड़ी है मूल मंत्र गुरु मंत्र सुखमनी पढ़ रहा है अगर तू तो अमृत मिले उठ के नेत्र में कर रहा है तो सोच गुरु नानक बाबा की जब तेरे पे निगाह आएगी तो बाबा कितने खुश होंगे सारे सोए पड़े हैं इसको कितना प्रेम है नेम नेम अमृत रे और जिसको अमृत मिला मिल गया समझो उसको सब कुछ मिल गया कभी भी अरदास करो कभी भी सिमरन करो प्रमाण है फल है पर अगर पूरी बख्शीश लेनी है तो फिर अमृत वेले संगत जी वध के अनुसार भी बोया जाए तो उसका फल बहुत मिलता है और अमृत वेला नाम बीजने का समय आप में से कोई ड्राइवर बैठा होगा कोई गाड़ी चलाने वाले ड्राइवर भाई जो सियाना ड्राइवर होता है वो जब लंबे रूट पे उसको जाना होता है लंबी यात्रा करनी होती है तो उसकी कोशिश होती है कि जितनी सुबह गाड़ी निकाली जाए जल्दी गाड़ी निकल जाए उतना सफर लंबा निकल जाता है आसानी से क्यों सुबह के टाइम ना कोई ट्रैफिक ना कोई सिग्नल कोई बद्दी टॉप गेयर में चला देनी है चलती जा रही और दिन में तो फिर आप सब जानते ही हो क्या होता है पंद्रह मिनट का सफर कई बार दो घंटे लग जाते हैं और ऐसे ही सुबह अमृत जा जाब उठते हैं महापुरुष वचन करते हैं कि जैसे दुनियावी तौर पे सुबह के टाइम रोड खाली होते हैं जाम नहीं मिलता ऐसे अमृत वेले फिर बिरले ही होते हैं गुरमुख प्यारे जो उठते हैं अमृत वेले सच खंड का दरगाह का वो भी खाली होता है अमृत वेले रस्ता खाली दरगाह पे अरदास अमृत वेले जी अगर गुरबाणी में दर्शन करे धन भाई गुरुदास जी वजन करते हैं अमृत वेले जो भाई गुरुदास जी कहते हैं मैं उनके ऊपर कुर्बान जाता हूं किन के ऊपर ਕੁਰਬਾਨੀ ਤੇਨਾ ਗੁਰ ਸਿਖਾ ਪਿਛਲ ਰਾਤੀ ਉਠ ਬਹੰਦੇ ਜੋ ਪਿਛਲ ਰਾਤ ਭਾਮ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਉੱਠਦੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਤੇਨਾ ਗੁਰ ਸਿਖਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਸਰਨਾ ਬੰਦੇ ਜੋ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਉੱਠ ਕੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਦੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਤੇਨਾ ਗੁਰ ਸਿਖਾ एक होए एक, एक मन गुरु जाप जपन दे और फिर चौकड़ा मार के बैठ जाते हैं वो मूल मंत्र गुर मंत्र वाहि गुरु वाहि गुरु धन गुरु नानक धन गुरु नानक जो जपते एक मन गुरत चल जाए जुड़न दे जो अमृत वेले संगत में जुड़ती गुरु के चरणों में बैठ दास अक्सर एक बेनती करता है गुरबाणी में एक शब्द आता है उस शब्द में गुरु जी ने सबके बारे में बताया पर आखिर में गुरुजी कहते हैं कि सब तो बड़े भाग गुरु सिक्खा के सबसे बड़े भाग उन गुरु सिक्खों के हैं किनके जो गुरु चरनी सिख पढ़ते हैं जो गुरु के सिख गुरु की हुज़ूरी में बैठकर वाणी पढ़ते हैं नितनेम करते हैं गज किया को सतना यही वचन भाई गुरुदास जी कहते हैं कुर्बानी तिना गुरु सिक्खा संगत चल जाए जुड़ते दे। कुर्बानी देना गुरु सिक्खा

जो गुरसिख होते हैं वो चौथा पैर सुबह का उठते तीन से लेकर बजे तक सात पुरुषों का भजन है चार पैर और चार पैर रात होती है तीन घंटे का एक पहर रहता है और आठ पैर होता है अठतीस अठती चौबीस चौबीस घंटे हम कहते हैं और सतपुरुषों का भजन है कई बार दास विनती करता है कि पहले पहरे हर कोई जागे पहला पैर रात शाम छह से नौ हर कोई जागरा हर दुनिया भी काम करने वाला सब जागे पहले पहरे हर कोई जागे दूजे भोगी का भाव कृष्टि लोग भोग विलास नौ से लेकर बारह बजे तक और तीजे पहरे तस्कर जागे बारह से तीन तस्कर कहिए चोर चोरों का टाइम रहता है कभी आप नोट करना जितनी भी चोरी होती है डाके होते हैं ज्यादातर उनका टाइम बारह से थी। पहले पैरें हर कोई जागे दूसरे पैरें भोगी तीजे पैरें तस्कर जागे चौथे बहरे जोगी जोगी का भाव जोग कमाने वाले गुरसख प्यारे गुरु की प्यारे कुर्बानी का वचन अमृत वेले की महानता के बिननी रैणड़ीए चमكن तारे जागे संत जना मेरे राम प्यारे गुर जो होते हैं जो अमृत वेले उठ कर तारों की छाओं में जुटे और अमृत वेले जपने का लाभ चा लागै उठ नाम जप निस बसर आराध काड़ा तुझे ना व्यापै नानक मिटे उबार चा लागै भाव अमृत वेले उठ विशनान कर नाम जप अगर तू करेगा फिर काड़ा तुझे ना व्यापै फिर तेरी जिंदगी में कोई विघ्न नहीं आने लगा और नानक बेटे उपाद आदि व्याधि उपाधि का विनाश हो जाएगा अमृत वेले की महानता एक नहीं नेका ऐसे बचन आते हैं और दास अक्सर बेनती करता है हमेशा गुरु के चरणों में अरदास करनी है पातशाह मेरी झोली में अमृत वेला का ऐसी मेहर कर तेरा नेम ना छूटे वो तो धन बाबा नाम सिंह जी कहते हैं पहले नेम बनता है फिर धीरे धीरे प्रेम बनता है जिसका नेम ही नहीं उसका प्रेम कहां से आएगा नेम से प्रेम बनेगा और प्रेम से फिर प्राप्ति होती है साज कहो सुन ले सबै जिन प्रेम की हो तिन ही